का टाइपिंग जो है फर्स्ट राउंड स्टार्ट होने जा रहा है और आप लोग सभी ने 2 मिनट का स्टार्ट कर लिया क्या? सर एक सेकंड रुको। हाँ कोई ना भाई, जल्दी से जो है 2 मिनट का टाइम शेड्यूल सेट करो। सर जल्दी हो जाएगा टाइम, एक एक मिनट। एक एक मिनट का नहीं, 2 मिनट का तो होना ही चाहिए। सभी ने कर लिया? ठीक है, मैं जैसे 3 पे पहुंचूं स्टार्ट होना आपको, ठीक है? 1 2 3। भाई खटखट की आवाज तो मस्त लग रही है, रिजल्ट देखते हैं। भाई बैक स्पेस को कम यूज करना है आपको। देखते हैं प्रति सिंह का क्या सीन चल रहा है। प्रति सिंह के पास 38 सेकंड बचे हुए हैं और मोनू के पास 32 सेकंड। रोहित के मेरे को लग रहा है हाथ दर्द करने लग गया है। वो भाई 17 सेकंड। अंकित के पास 8 सेकंड। फिनिश होने वाला है अभी। चलो ठीक है, अभी वहीं रुक जाओ, ठीक है? अभी जो है हनीश का एक्सीलेंट है, ओके, और अंकित का भी एक्सीलेंट है, और जो है रोहित का भी एक्सीलेंट है। ओ भाई सभी का एक्सीलेंट है, मोनू का भी एक्सीलेंट, क्या बात है भाई। और पृथ्वी सिंह का भी एक्सीलेंट है, क्या बात है भाई, सभी बच्चों ने काफी मेहनत किया। हाँ अब अपनी अपनी टाइपिंग स्पीड बता दो, एक एक बोलो भाई। पृथ्वी सिंह तुम्हारी कितनी है? कितने? 71, 71, ओके, 58, ओके, 48। आपकी कितनी है? 45, 49। कौन आया एक नंबर पे? पृथ्वी सिंह, क्या बात है भाई, यानी पृथ्वी सिंह ने काफी अच्छे से मेहनत किया।